दोस्तों, इस वीडियो में हम आपको बताने जा रहे हैं छोटे बच्चों की सर्दी और खांसी के इलाज के लिए आसान नुस्खे और उपाय। सर्दियों के मौसम में बच्चों और नवजात शिशु को सर्दी और जुकाम होना सामान्य होता है, जिसका कारण है बच्चों की रोग प्रतिरोधक क्षमता कमज़ोर होना। कई बार जुकाम होने से बच्चे को सांस लेने में भी काफ़ी परेशानी होती है। अक्सर कुछ माता पिता बच्चों की सर्दी और खांसी दूर करने के लिए मेडिसिन का सहारा लेते हैं, पर बात बात पर बेबी को दवा देना भी ठीक नहीं होता। पहले के समय में महिलाएं बच्चों की खांसी के उपाय के लिए घरेलू नुस्खे इस्तेमाल किया करती थी। तो आज हम जानेंगे शिशु और छोटे बच्चों की सर्दी, खांसी और जुकाम कैसे दूर करें। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं। सबसे पहले हम जानते हैं कि बच्चों की सर्दी के घरेलू उपाय कब इस्तेमाल करें। किसी भी रोग का इलाज उसकी गंभीरता के आधार पर ही होता है। रोग अगर ज़्यादा गंभीर है और परेशानी बढ़ रही है तो बिना किसी देरी के डॉक्टर से मिलना चाहिए। सर्दी और खांसी के लक्षण दिखने पर देसी घरेलू नुस्खे से तकलीफ को बढ़ने से रोक सकते हैं और निरंतर उपाय करके रोग को ठीक भी किया जा सकता है। हल्का गला खराब होना, हल्की खांसी, नाक बंद होना, बच्चे को ठंड लगना और लगातार नाक से पानी बह रहा हो तो आप ये उपाय कर सकते हैं। तो चलिए दोस्तों जानते हैं छोटे बच्चों की सर्दी खांसी का इलाज। सबसे पहले हमारी आती है अदरक। बलगम और बंद नाक की समस्या को दूर करने के लिए अदरक का उपयोग काफ़ी अच्छा माना जाता है। एक छोटा सा अदरक का टुकड़ा घिसकर गुनगुने पानी में मिलाएं, फिर 10 से 15 मिनट के लिए इसे ठंडा होने दें। 2 साल से अधिक उम्र के बच्चे को अदरक का ये पानी पिलाएं। इस घरेलू नुस्खे से सर्दी खांसी से जल्दी राहत मिलती है। इस उपाय के अलावा आधा कप अदरक के टुकड़े, 2 छोटे दालचीनी के टुकड़े 6 कप पानी में डालकर धीमी आंच पर लगभग 20 मिनट तक पकाएं। फिर इसे छानकर शहद या चीनी मिलाकर बच्चे को दे दें। 1 साल से छोटे उम्र के बच्चे को इस मिश्रण में बराबर मात्रा में हल्का गर्म पानी मिलाकर पिलाएं। कपूर, थोड़ा कपूर नारियल के तेल में मिलाकर गरम करें। अब ठंडा होने के बाद बच्चे की छाती पर इस तेल से मालिश करें। ख्याल रहे कपूर ज़्यादा मात्रा में ना लें। सरसों का तेल, लहसुन की 10 कलियां, अजवाइन और 1 कप सरसों का तेल, इन सभी को मिलाकर अच्छे से पका लें। फिर ठंडा होने के बाद इसको छान कर रख लें। बेबी को जब भी सर्दी और खांसी लगे, हल्के हाथों से माथे, गले और छाती की मालिश करें। ये उपाय करने के बाद कुछ ही देर में बच्चे को आराम मिलने लगेगा। तुलसी के पत्ते, बच्चों की खांसी के लिए घरेलू उपचार में तुलसी भी काफ़ी उपयोगी होती है। तुलसी में ऐसे कई गुण होते हैं जो सर्दी और खांसी ठीक करने में मदद करते हैं। 1 घंटे के लिए तुलसी के कुछ पत्ते पानी में भिगो दें और 2 साल से बड़े बच्चों को ये पानी पीने को दे सकते हैं। अजवाइन, सर्दी खांसी होने पर शिशु को काफ़ी परेशानी होती है, जिसका उपचार अजवाइन से कर सकते हैं। अजवाइन को हल्की आंच पर भून लें और एक पोटली में बांध लें। ये पोटली अब शिशु की नाक के आसपास रखें, जिससे सांसों के साथ इसकी महक नाक में चली जाए। शहद, बच्चों की सर्दी खांसी का इलाज में कच्चा शहद भी असरदार होता है। 1 साल से कम उम्र के बच्चों को शहद खिलाएं। इस उपाय को करने के लिए 2 चम्मच शहद और 1 चम्मच नींबू का रस बच्चे को चटाएं। 1 साल से बड़ी उम्र के बच्चे को आधा चम्मच शहद दूध में मिलाकर पिला सकते हैं। स्तनपान, नवजात शिशु और 6 महीने से कम उम्र के शिशु के लिए माँ का दूध दवा की तरह काम करता है। माँ के दूध से बेबी को रोगों से लड़ने की क्षमता मिलती है और बच्चा जल्दी स्वस्थ होने लगता है। दालचीनी, दालचीनी में एंटीबैक्टीरियल और एंटीऑक्सीडेंट गुण होते हैं।
जो सर्दी और खांसी के तुरंत इलाज में उपयोगी होते हैं। 1 साल की उम्र से बड़े बच्चे के लिए ये उपाय काफ़ी असरदार होते हैं। दालचीनी पाउडर का 1/4 चम्मच और 1 चम्मच शहद मिलाकर हर 4 घंटे में बच्चे को चटाएं। लहसुन 50 ml पानी में लहसुन की 2 कलियां छीलकर 10 मिनट के लिए रखें और पानी ठंडा होने पर हर 2 से 3 घंटे में इसके 2-2 घूंट बच्चे को पिलाएं। ये उपाय 4 साल से बड़े बच्चे के लिए ही है। इससे सर्दी और खांसी से जल्दी आराम मिलने लगेगा। भाप बलगम वाली खांसी के इलाज और छाती में जमा हुई बलगम बाहर निकालने के लिए भाप एक अच्छा उपाय है। बच्चे को गोद में लेकर भाप वाली जगह पर खड़े हो जाएं। सर्दी जुकाम से बचने के लिए उपाय। शरीर गर्म रखने और सर्दी जुकाम से बचने के लिए बच्चों को एक के ऊपर एक कई कपड़े पहनाएं। बच्चों को टोपी पहना कर रखें और टोपी ऐसी हो जिससे कान को हवा ना लगे। बच्चों के और अपने हाथ साफ रखें, खास करके जब उसे खाना खिलाना हो उससे पहले हाथ जरूर धोएं। सर्दी जुकाम और खांसी के उपाय में सूप पीना भी काफ़ी फायदेमंद होता है। खाने से पहले बच्चे को चिकन सूप या हरी सब्जियों का सूप पीने को दें। खांसी होने पर 2 काली मिर्च पीसकर 2 चम्मच घी में गरम कर लें और थोड़ा थोड़ा करके बच्चों को दें। शिशु का सिर सोते समय ऊपर रखें ताकि सांस लेने में परेशानी ना आए। तो दोस्तों, ये थे छोटे बच्चों की सर्दी जुकाम के इलाज के लिए घरेलू उपाय और उपचार।